ये देखो प्यारे बच्चों, पायल ड्राइवर मशीन। पायल ड्राइवर मशीन को हिंदी में पायल ड्राइवर मशीन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, बैको लोडर। बैको लोडर को हिंदी में मिट्टी उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंपर ट्रक कहते हैं। देखो प्यारे बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क कूटने का इंजन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, एस्फाल्ट पेवर मशीन। एस्फाल्ट पेवर मशीन को हिंदी में डामर पेवर मशीन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में औद्योगिक ट्रक कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में भारोत्तोलन यंत्र कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, सीमेंट मिक्सर ट्रक। सीमेंट मिक्सर ट्रक को हिंदी में सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ग्रेडर मशीन। ग्रेडर मशीन को हिंदी में रोड ग्रेडर कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में पहियों वाली लोडिंग मशीन कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, बूम लिफ्ट। बूम लिफ्ट को हिंदी में बूम लिफ्ट कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, क्रेन ट्रक। क्रेन ट्रक को हिंदी में क्रेन ट्रक कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, हाइड्रोलिक हैमर। हाइड्रोलिक हैमर को हिंदी में हाइड्रोलिक हथौड़ा कहते हैं।